Yes. The process of transcription is related to the formation of the RNA from the DNA. ठीक है, अभी तक हमने क्या पढ़ा है? That DNA is a genetic material. For that experimental proofs मिले हमें. DNA जो है that is replicating through the semi-conservative nature. Meissel and Stahl के experimental proof था हमारे पास उसके लिए. Then after that we have also studied that how that semi-conservative nature following that nature, how the DNA that forms its replica. ठीक है, how it creates a another copy of itself. Right, so that was the process of replication. Now we are to start with the next, that is transcription. The DNA that is forming its own copies, the process is replication. But the DNA two strands when separate out forming the RNA, the process is called as transcription. Okay, for the transcription to take place, there is first of all the whole of the DNA is not involved in the transcription process. First thing, right? There are certain regions that which are used from the DNA for the process of transcription, that is for the process of the RNA formation. That region where the transcription will take place, that is called as transcriptional unit. That region is called as transcriptional unit. Now, how this transcriptional unit will be separated or differentiated from the one that is the whole length of the DNA? What this transcriptional unit consists of, right? Or how can you separate out the transcriptional units present in the whole length of the DNA? Let's say this is the double-stranded DNA having the antipolarity structure. Okay, these are the two strands of the DNA. The two strands of the DNA, they also have the nitrogenous bases in the form of complementary structures. That is the complementary arrangement of the nitrogenous bases is there. And that also follows the formation of the hydrogen bonds in between. ऐसे hydrogen bonds हैं, AT है या TA है, तो उसके अंदर two double hydrogen bonds होती हैं. GC है, तो three hydrogen bonds होंगी, and so on. This is whole covered with the hydrogen bonds in between. So firstly, we need to break these hydrogen bonds. We need to unzip this. है ना, जैसे पहले हमने replication में पढ़ा था that there is a formation of the Y fork. But for that, there are several of the enzymes which are required. Helicases, unwindases जिसको हम बोलते हैं, topo isomerases, SSBPs, तो ये सारे चाहिए थे वहां पे जब हमें इसको उस फॉर्म में स्ट्रैंड रखना था, टेंशन रिलीव करना था उसका, देन उसके बाद हमें उसके बीच में उसकी एक स्टिफनेस प्रोवाइड करनी थी, ओपन स्ट्रक्चर को ओपन रखना था, तो इतने सारे जो है एंजाइम चाहिए थे. पर यहाँ पे इतने सारे एंजाइम नहीं चाहिए होते, बिकॉज दिस इज इफ ओपनिंग फ्रॉम वन साइड देन इट इज क्लोज फ्रॉम द अदर. ठीक है, तो आगे आगे बढ़ता जाएगा, जैसे जिपर होता है, सिंपल जिप जो है वो आगे आगे बढ़ती जाएगी, ओपन होती जाएगी, एंड फ्रॉम द बैक इट इज आल्सो सीलिंग, मतलब पीछे से ऐसे सील होती जा रही है, आगे से ये खुलता जा रहा है ऐसा. ठीक है, सो एवरी टाइम इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी ओपन एंड स्टिल फॉर सम पर्टिकुलर टाइम एज लॉन्ग एज द चेन इज बीइंग फॉर्म्ड. ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे वो वाले सेट ऑफ एंजाइम्स तो नहीं चाहिए है, पहली चीज. राइट, now how will you demarcate from the whole length of the DNA the presence of the transcriptional unit? This is the transcriptional unit is present and it is marked, its presence is noted or identified by the enzyme which is called as RNA polymerase. RNA polymerase enzyme jo hai that plays a major role out here in the process of transcription. Okay, this RNA polymerase first of all goes and locates the start region from where the RNA formation has to start, that is we call that region as a promoter. Okay, what's that region called as? It is a promoter. Promoter means that which is going to start the process of the formation of this promoter. Okay, ER. So this is the promoter. Here the codes mean your जो genetic codes हैं, यहाँ पे ये इस तरह से आप आगे पढ़ोगे ये topic genetic code का, तो कुछ codes ऐसे होते हैं जो initiation provide करते हैं, उनको हम बोलते हैं start codons. ठीक है, कुछ होते हैं जो termination provide करते हैं, यानी कि हम उनको बोलते हैं terminator codons. So they will be present both the region, that is वो region जहाँ start codon present है उस region को हम बोलेंगे promoter region, जहां stop codons present है उस रीजन को हम बोलेंगे क्या, टर्मिनेटर रीजन. ओके, हियर द प्रमोटर एंड द टर्मिनेटर दे आर द रीजन्स दैट विच स्टार्ट्स द ट्रांसक्रिप्शन.
सो एक्चुअल ट्रांसक्रिप्शन साइट कहाँ पे स्टार्ट हो रही है, मतलब इस प्रोमोटर के एग्जैक्टली साथ जहां प्रोमोटर का कोडोन उसने आइडेंटिफाई किया, इस एंजाइम ने जहां आइडेंटिफाई किया, साथ ही उसके आगे फर्स्ट जो नाइट्रोजनस बेस आएगा उससे लेके आगे लास्ट बिफोर द टर्मिनेटर से वहां तक ये सारी ट्रांसक्रिप्शन यानी कि आरएनए फॉर्मेशन जो है वो पॉसिबल हो। ठीक है, सो दिस इज अ ट्रांसक्रिप्शन साइट वी कैन से, और द स्टार्ट ऑफ द ट्रांसक्रिप्शन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर साइट दैट इज जस्ट नेक्स्ट टू द प्रोमोटर। क्लियर? ठीक है, आरएनए पॉलीमरेज जिस एंजाइम की मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, दिस एंजाइम हैज टू पार्ट्स, दो पार्ट्स हैं इसके। एक इसमें पार्ट है इसका सिग्मा फैक्टर, वी कॉल दिस एज सिग्मा फैक्टर। ठीक है, ये सिग्मा फैक्टर है। दूसरा पार्ट है इसका कोड। ठीक है, दो पार्ट हैं इसके, मतलब इसके एक्शन रिलेटेड विद दैट है, इसलिए मैं आपको सिग्निफाई कर रही हूँ यहाँ पे। सो द सिग्मा पार्ट ऑफ दिस आरएनए पॉलीमरेज, द सिग्मा पार्ट ऑफ द आरएनए पॉलीमरेज दैट इज द सिग्मा फैक्टर दैट इज ओनली एंड ओनली रिक्वायर्ड टू आइडेंटिफाई द कोडोन्स इन द प्रोमोटर रीजन। ठीक है, सिर्फ जो कोडोन्स प्रोमोटर रीजन में आ रहे हैं सिर्फ उनको आइडेंटिफाई करने के लिए सिग्मा फैक्टर इज देयर। फाइन, बाकी का जो काम है आरएनए पॉलीमरेज़ करना है, इसको अनज़िप करके आगे कोडिंग करनी है, यानी उसके जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स ढूंढने हैं, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स ऑफ नाइट्रोजनस बेसिस ढूंढने, वो कौन करेगा? कोर रीजन ऑफ द आरएनए पॉलीमरेज़। ठीक है, तो दिस एंजाइम दैट हैज टू मेजर फैक्टर्स, वन फैक्टर सिग्मा फैक्टर एंड अदर ऑल फैक्टर्स, ऑल द थिंग्स ऑफ द आरएनए पॉलीमरेज़ मेक्स इट कोर। तो सिग्मा फैक्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर आइडेंटिफाइंग ओनली द प्रोमोटर साइट। ठीक है, जो ट्रांसक्रिप्शन साइट है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए, स्टार्ट कोडोन्स को आइडेंटिफाई करने के लिए सिग्मा फैक्टर है। ठीक है, और बाकी अलोंग द लेंथ ऑफ डीएनए, अलोंग द लेंथ ऑफ डीएनए कौन चलाएगा? दैट इज द कोड। अभी मैंने बोला ना, जैसे ये दोनों बाइंडेड हैं अगर, तो ये अनजिप होते जाएंगे और वापस जिप होते जाएंगे आगे, है ना। तो पार्ट ऑफ इट विल बी अनजिप्ड एंड आगे और पीछे जो है वो जिप्ड होगा। जिप मतलब दैट इज इट इज क्लोज having the hydrogen bonds back together. Okay, so this is the core which runs along the full length of this strand. Okay, one thing more, the strand which is undergoing the formation of RNA, kyunki ye do strands hain DNA ke, theek hai, transcription unit mein agar aapko dikh raha hai to do strands hai, one is running 3 to 5 prime, this is sorry 3 to 5 prime, ulta likh diya maine, this is 3 prime. Okay, so one running from 3 to 5 prime, another running from 5 to 3 end, है ना। so दो strands हैं, एक strand जिसने आगे RNA बनाना है complementary to it, complementary to it, मतलब अगर यहाँ पे A, G, C कुछ इस तरह से है तो उसके लिए complementary strand बनेगा, complementary बनेगा ना, so that will be creating an RNA. I'm just making a rough. तो यहाँ पे जो स्ट्रैंड पे ये नाइट्रोजनस बेसिस आएंगे वो क्या होंगे, ये आरएनए मैंने बनाया नवा, तो ये क्या है, दिस इज हैविंग कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस विद इट। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री उठाएगा इसका सीक्वेंस ए से, अब आरएनए में यू आएगा, टी नहीं आएगा। ठीक है, सो यू सी जी कॉम्प्लीमेंट्री आ रहा है ना, तो दैट इज ऑन द आरएनए। ओके, द फर्स्ट फॉर्म्ड आरएनए स्ट्रैंड आउट फ्रॉम द ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। तो जो स्ट्रैंड डीएनए का कॉम्प्लीमेंटैरिटी प्रोवाइड कर रहा है, जिसने आरएनए को अपने नाइट्रोजनस बेसिस प्रोवाइड करने हैं इन द फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड, दैट स्ट्रैंड इज कॉल्ड एज टेम्पलेट स्ट्रैंड। ठीक है, तो वी आर नॉट रिक्वायरिंग दिस, ये अभी हमें नहीं चाहिए, कौन कौन से नाइट्रोजनस बेसिस हैं, सो आई एम इरेजिंग, राइट। सो दिस इज व्हाट, दिस इज अ टेम्पलेट स्ट्रैंड, द टेम्पलेट स्ट्रैंड दैट इज 3-5- That is the only which acts as a template strand. Okay, जो 3 prime end से 5 prime end में जाता है, सिर्फ उसी को हमने template strand बोलना है। और दूसरी चीज अभी मैंने क्या बोली कि इसके जो nitrogenous bases है, they have to make its complementary strand. ठीक है, so the genes which are located over this strand, जिसने RNA को अपना complementarity provide करना है, उन genes को हम बोलते हैं structural genes. What we call them as, we call it as structural genes. Clear ho gaya? Theek hai? So this is the on-site of the transcriptional unit. This is the transcription site. Here the genes which are present, that are the structural genes. The whole strand which is forming the new RNA, that is a template strand.
and the opposite strand to this, that is called as coding strand. Now there is a controversy, क्योंकि अभी मैंने बोला कि जिसने कोड किया यानी जिसने आगे अपना कॉम्प्लीमेंट्री बनाया वो था टेम्पलेट स्ट्रैंड, तो नाम हम इसको कोडिंग क्यों दे रहे हैं? कोड तो ये करना चाहिए होता है, हम इसको कोडिंग स्ट्रैंड इसलिए दे रहे हैं क्योंकि जो आरएनए का सीक्वेंस आएगा जो बाद में आएगा वो एक्चुअल सीक्वेंस इसी का होगा, समझ गए? फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन भी आपको बोर्ड में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एक ये डीएनए का स्ट्रैंड देके फिर बोलते हैं इसमें आप इसका ट्रांसक्रिप्शनल जो आरएनए फॉर्म हुआ है उसका सीक्वेंस लिख कर बताइए, ठीक है? सो लेट्स से दे आर प्रोवाइडिंग यू दिस एज द एटीजीसी एटीजीसी एटीजीसी, दिस इज द कॉम्बिनेशन ऑफ वन स्ट्रैंड ऑफ द डीएनए एंड देन कॉम्प्लीमेंटेरिटी इज इसका उल्टा क्या होगा, ए से टी ए सी जी, सो दिस वे इट इज टी ए सी जी टी ए सी जी, ये क्लियर हो गया बेटा? दिस इज डीएनए लेट्स, ठीक है? डीएनए के दो स्ट्रैंड, ठीक है? अब आपसे पूछते हैं कि इसमें जो आरएनए बनेगा, जो आरएनए सिंथेसाइज होगा इस डीएनए स्ट्रैंड से, उसका सीक्वेंस लिख के बताइए, ठीक है? ट्रांसक्रिप्शनल सीक्वेंस लिख के बताइए फॉर द आरएनए। नाउ वी नो दैट इट इज ओनली 3-5 व्हिच इज गोइंग टू मेक इट्स कॉपी, इट इज गोइंग टू मेक इट्स कॉपी। तो अगर मैं इस डीएनए का मैं अगर कॉपी सिर्फ इस सीक्वेंस का 3-5 अपर वाला जो है यानी सिर्फ ये वाले स्ट्रैंड का कॉम्प्लीमेंट्री बनाऊं तो क्या बनेगा, ए का कॉम्प्लीमेंट्री क्या बनेगा, इट विल बी ए के साथ आता है टी, पर टी नहीं होगा क्योंकि आरएनए बन रहा है तो थायमिन की जगह पे होगा यू, ऐसे ही होगा। टी के कॉम्प्लीमेंट्री क्या आएगा, ए, जी का कॉम्प्लीमेंट्री सी, सी का कॉम्प्लीमेंट्री जी, है ना? और मेरा सीक्वेंस सेम था तो आई कैन राइट 3 times मेरा यही सीक्वेंस आ रहा है UACG, and hence this is a transcribed RNA. Now, if you match this transcribed RNA with the coding strand of the DNA, ये DNA का coding strand है नीचे वाला. अब इसके साथ अगर आप match करो, तो क्या ये same sequence दे रहा है? Only in the place of T there is U. T की जगह पे सिर्फ आपको U नजर आ रहा है ये रहा. बाकी सारा same है. देखो A, C, G. Then again A, C, followed by G, A, C, and G. है ना? So they are both showing the same complementarity, the same sequence of the nitrogen bases, not complementarity. But at place of T, which was found in DNA, there is U, which is found in RNA. So transcribed, अगर हमें बनाना है, हम इतना time क्यों waste करेंगे कि हम इसका उल्टा बना रहे? हम सीधे क्या करेंगे? 5-3 वाला देखेंगे, coding वाला देखेंगे strand. उसका जो सीक्वेंस है उसमें सिर्फ टी हटा के यू लगाओ, दैट्स इट। बट यस, इफ यू आर गिवन ओनली वन, अगर आपको ये नीचे वाला दिया ही नहीं है और बोला कि दिस इज द डीएनए स्ट्रैंड, नाउ फाइंड आउट व्हाट विल बी द ट्रांसक्राइब्ड आरएनए, देन यू हैव टू क्रिएट इट्स कॉम्प्लीमेंट्री। समझ आ गया? सो ये कॉम्प्लीमेंट्री है और सीक्वेंस सेम आता है उसका जो आरएनए ट्रांसक्राइब होना है और जो कोडिंग स्ट्रैंड है, इनका दोनों का नाइट्रोजनस बेसिस का न्यूक्लियोटाइड्स का सीक्वेंस सेम है, जिस वजह से इसको नाम जो दिया गया है लोअर स्ट्रैंड को जो नाम दिया गया है रनिंग 5-3, इट इज अ कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है? सो इट्स अ कोडिंग स्ट्रैंड। क्लियर? नाउ देयर इज वन क्वेश्चन दैट अराइजेस फ्रॉम हियर, दैट हियर वी आर सेइंग ओनली वन ऑफ द टू स्ट्रैंड्स टेम्पलेट एंड कोडिंग में सिर्फ एक स्ट्रैंड जो है दैट इज गोइंग टू प्रोड्यूस इट्स कॉपी and hence a single stranded RNA is formed. Now the question arises that can there be transcription from both the strands? Why or why not? Can there be transcription from both the strands? No, there can't be the transcription from both the strands. Dono strands se transcription nahi hona hai. Kyun nahi hona hai? Kyun nahi hona hai? Dono transcribe kyun nahi kar sakte? Dono क्यों नहीं आगे आरएनए बना सकते? Now let's say अगर दोनों ने अपनी कॉम्प्लीमेंटैरिटी बना दी तो क्या होगा? एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्रोड्यूस होगा। डबल स्टैंडर्ड होगा ना, एक तो ये बना रहा है कॉम्प्लीमेंट्री, एक ये बना रहा है, तो दो स्ट्रैंड्स बन रहे और दोनों स्ट्रैंड्स पे नाइट्रोजनस बेसिस आपस में भी कॉम्प्लीमेंट्री है, तो वो आपस में कॉम्प्लीमेंटैरिटी में हाइड्रोजन बॉन्ड दे देंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्रोड्यूस होगा विच इज नॉट फंक्शनल इन अवर बॉडी। है ना? हमारी बॉडी में सिर्फ प्राइमर्स की फॉर्म में, फ्रेगमेंट्स की फॉर्म में आरएनए प्रेजेंट है,
है ना, या आरएनए दैट इन द फॉर्म ऑफ मैसेंजर आरएनए, टीआरएनए लाइक दैट, ठीक है. अदरवाइज डबल स्ट्रैंडेड आरएनए दैट डज नॉट प्ले एनी रोल इन अवर ह्यूमन बॉडी. तो इसीलिए जब ये दोनों स्ट्रैंड अगर यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री बना देते हैं, दोनों कोड कर देते हैं, दोनों नवा स्ट्रैंड बनाते हैं, तो वो डबल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर बनेगा, विच इज नॉट पॉसिबल. इवन दो स्ट्रैंड बने हैं, दोनों की प्रोटीन फॉर्मेशन एंटी होंगी, एक दूसरे की अपोजिट होंगी ना. एक जो है वो अपना सीक्वेंस लेट से लेफ्ट टू राइट में दे रहा है और रनिंग लेफ्ट टू राइट करवा रहा है ट्रांसलेशन के लिए, दूसरे का लेफ्ट टू राइट ये बन रहा है उल्टा. तो उसकी वजह से क्या होगा, उसका जब सीक्वेंस उल्टा हो जाएगा तो प्रोटीन्स भी दो अपोजिट तरह की बनेगी, अलग अलग तरह की प्रोटीन्स बनेंगी, विच विल बी अगेन नॉट एक्सप्रेसिव इन अवर बॉडी, वो हमारी बॉडी में एक्सप्रेसिव होंगी नहीं. तो इसलिए नेचर ने क्या किया, ऑलरेडी डीएनए को सिर्फ एक ही स्ट्रैंड दिया है 3-5-, which is going to act as a template and hence it is going to produce the new RNA, right? So this is about the transcriptional unit. First of all, what the structure is, what are the polarities of the template strand? ये question आपसे पूछा जाता है. What's the polarity of coding strand? Where is the promoter present? Promoter is present upstream on the template strand. That is at the 3'. Terminator is present on the downstream of the template strand. That is at the 5'. With respect to coding strand बोले, so it is at the 3' end of the coding strand. ऐसे, ठीक है. तो आपको कुछ भी question इनके relation में आते हैं. Any doubt, anything which is not clear from transcriptional units, you may ask. Then we'll proceed with the procedure of this transcription. Any question, any doubt, that kind of a question is very important, beta. That is a type of a question. We will be practicing it when we'll be considering the revision part of this chapter. And there is also a kind of a question there in your NCERT book. Text के बीच में ये वाले sequences जो हैं वो दिए जाते हैं और आपको बीच में से बोलेंगे कि इसको transcribed RNA बनाओ, यहाँ transcribed RNA given है, उससे DNA का strand template बनाओ या coding strand बनाओ, ऐसा वाला कुछ question तो आपको आ सकता है and you should practice for that. Okay? Anybody having any doubt in this transcriptional unit? Any question, any doubt? Nothing. Okay. So next is the process of transcription. After this, now the process of transcription. The process of transcription that requires certain of the steps, right? So I'm going to erase this. The process of transcription, first of all. Here, the major role that is played by RNA polymerases, as we have already told you. So the process of transcription, as we have studied it for replication, it starts with the activation of deoxyribonucleotides in the case of DNA. But here there is the first step, that is activation of the not deoxyribonucleotides but activation of ribonucleotides. ठीक है, जैसा हमने replication में पढ़ा था वैसा ही यहाँ transcription में first step है, that is activation of ribonucleotides. The ribonucleotides we are taking because we are to synthesize now the new strand which is an RNA. ठीक है, तो RNA के लिए, right? So similar way में जैसे वहां आपने किया था, there is a activation from the monocyte, मतलब monophase से activation हो जाएगा in the presence of the phosphate group. Then there is an enzyme and certain amount of the energy which is required. The phosphorylase enzyme is required. The same, it is the same with the DNA, phosphorylase enzyme along with certain amount of energy, and this converts all the forms of the nitrogenous bases into their high energy forms, right? This is all produced. So AMP, then UMP, ठीक है, TMP की जगह यहाँ पे आएगा UMP. Okay, ये सारे कहाँ पे present है, उसके nucleoplasm में, ठीक है. Then CMP and GMP. Taking this phosphate, they all become ATP, UTP, CTP and GTP. Just ये change करना है आपको, thymine की जगह uracil लगाना है, ठीक है. Now the next is the DNA template. DNA template has to be ready. With this initiation नहीं अभी करी हमने, initiation अभी आगे आएगा, next आएगा, जिसमें sigma factor जो है वो locate करेगा इसको, ठीक है. So यहाँ पे simple DNA template जो है ये functional होना चाहिए, structural genes present होनी चाहिए, that region that which is to be transcribed
that should be located. It is having the promoter and the terminator, and in between there is the structural genes which are going to give the complementary RNA. ठीक है, सो यहाँ पे सिर्फ डीएनए टेम्पलेट में वन ऑफ द टू स्ट्रैंड्स, दो में से एक स्ट्रैंड जो है दैट विल बी बिकमिंग और फंक्शनिंग एज अ टेम्पलेट स्ट्रैंड. ठीक है, नाउ कम्स द आफ्टर डीएनए टेम्पलेट हैज बीन लोकेटेड, देयर इज इनिशिएशन ऑफ द प्रोसेस ऑफ दिस इनिशिएशन प्रोसेस, दैट एक्चुअली इज द फर्स्ट स्टेप यू कैन से. ठीक है, लेकिन ये उसकी प्रिलिमिनरी रिक्वायरमेंट्स है. और ये फर्स्ट स्टेप में क्या रहता है, यहाँ पे there is initiation. Initiation means now the start. Start is, as you have just drawn the transcription unit, and I told you that the sigma factor of the RNA polymerase that identifies the promoter region. ठीक है, promoter region को identify करता है. And whereas the other factor, that is the core factor or the core zone or the core region of this whole RNA polymerase enzyme, that runs along the length of the template strand. Okay, these two are the parts of the RNA polymerases. One thing to be kept in the mind here, the sigma factor and these four enzymes that we are talking about from the RNA polymerase, this sigma factor is present only in the case of the prokaryotes. Okay, the transcription that is taking place in the prokaryotes, that has the sigma factor. Otherwise, for the eukaryotes, if you talk about, they will be having some other transcriptional enzymes. Okay, that have the some other set of enzymes that are the transcription enzymes, which are involved in the process of initiation. Okay, but here in your book, you have to just go through the steps of the three steps, that is of the prokaryotic transcription. Okay, so first step, jo usme aapko diya hai, that is of initiation. Second is that of elongation, and third is termination. Okay. तभी मैंने यहाँ पे बोला था इनिशिएशन इज एक्चुअली द फर्स्ट, बट द फर्स्ट रिक्वायरमेंट्स, ये जो आपको दो स्टेप्स नजर आ रहे हैं, तो दे आर द प्रिलिमिनरी रिक्वायरमेंट्स फॉर द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन. ओके, नेक्स्ट इज एज वी डिड फॉर द रेप्लिकेशन अगेन, दिस इज द बेस पेयरिंग. सो व्हाट इज बेस पेयरिंग? बेस पेयरिंग दैट रिक्वायर्स अगेन सम एंजाइम, एंड नाउ द रिवर्सल रिएक्शन ऑफ स्टेप वन विल टेक प्लेस. That is all from PP will be coming back to MP form, है ना? So leading out to the loss of energy and two of the inorganic phosphate from each of them. So reversal reaction अगर हम लिखेंगे, so this is ATP giving the AMP formation. That is, it has been now used in pairing. ठीक है, base pairing कर रहे हैं ना, तो वहां पे वो chain की formation में pair में use होना शुरू हो गया. It has been utilized. The ATP A adenine has been placed in that chain. ठीक है, देयर बाय जब वो प्लेस हो जाता है, फिर वो अपने दो फॉस्फेट्स को रिलीज कर देगा, टू ऑफ दीज इनऑर्गेनिक फॉस्फेट्स, एंड दिस इज देन केप्ट एज अ पार्ट ऑफ द न्यू आरएनए व्हिच इज ट्रांसप्लांट. ओके, द एंजाइम व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर दीज रिएक्शंस ऑफ बेस पेयरिंग, दैट आर कॉल्ड एज, दैट एंजाइम इज कॉल्ड एज पाइरोफॉस्फेटेज. पाइरोफॉस्फेटेज, ओके, दैट इज पाइरोफॉस्फेटेज, the same enzyme that we wrote in the DNA replication as well. Similarly, other reactions will also take place, that is UTP, CTP and GTP. They will be all getting converted and being utilized for the formation of the chain, and they will be all forming the next lower forms of the energy, that is UMP, then CMP and GMP. Okay, so these are the changes that are taking place along with the formation of the two of the inorganic phosphates. So with this, the formation that continues as the bases are pairing, and hence the elongation of the chain, that is the formation of the RNA chain, will take place. So that is the next step, that is initiation ke baad elongation, fir uske baad aayega termination. So yahan pe elongation hai, aap bracket mein ya circle bana ke likh lo. बेसिक थ्री स्टेप्स जो आपकी एनसीईआरटी के हैं, फर्स्ट इज दिस इनिशिएशन, सेकंड इज दैट ऑफ इलोंगेशन, इट इज फिफ्थ इफ वी गो बाय ऑल इंक्लूडिंग द प्रीलिमिनरी रिक्वायरमेंट्स, दिस इज इलोंगेशन. ठीक है, दैट इज द चेन फॉर्मेशन भी आप इसको लिख सकते हैं, इलोंगेशन भी लिख सकते हैं. चेन फॉर्मेशन मतलब आगे आगे ये चेन अब फॉर्म होता रहेगा,
this is continued as the more of the nitrogenous bases are being attached, ठीक है, complementary, and hence the chain is formed. Chain formation जब हो जाता है, अभी मैंने आपको क्या बताया था, that when there is unzipping of these, let's say ये हमारे पास DNA है, ठीक है, there is unzipping of the new part, ये new part unzipped है, और लेकिन आगे पीछे वाले zipped हैं, ये दिख रहा है आपको, ठीक है, so जब पहले transcription इस area में हुई, अब ये seal हो गया, यहाँ elongation में formation of, जब ये आप formation में पढ़ेंगे, formation of these chains, तो यहाँ पे जो ऑलरेडी जहां से आरएनए की चेन बनती निकल चुकी है, यहाँ पे आरएनए की चेन इलॉन्गेट हो गई, यहाँ पे छोटी सी बनी होगी, है ना, वो आगे आगे बढ़ती जा रही है, इट इज बिकमिंग इलॉन्गेटेड. सो दिस इज द प्रीवियस रीजंस ऑफ द डीएनए, दे आर बैक इनटू द डबल हेलिकल स्ट्रक्चर एंड दे विल बी अगेन फॉर्मिंग द हाइड्रोजन बॉन्ड्स. ठीक है, अनजिपिंग इस एरिया में हो रही है, ये देखो यहाँ पे नाइट्रोजनस बेसिस की जो कॉम्प्लीमेंटैरिटी है वो टूट रही है, बिकॉज इट इज गेटिंग द कॉम्प्लीमेंटैरिटी, यहाँ पे आरएनए को कॉम्प्लीमेंटैरिटी मिल रही है ना, सो दिस वे दीज रीजन्स विल बी गोइंग टू अटेन द हाइड्रोजन बॉन्ड्स बैक, एंड दैट इज अनजिपिंग इज गोइंग इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन फ्रॉम द प्रोमोटर टू द टर्मिनेटर रीजन, 3' to 5' रनिंग होगी इन द सेम सिंगल डायरेक्शन. ठीक है, सो ऑल दोस चेंजेस टेक्स प्लेस हियर, दैट इज इन द स्टेप ऑफ चेन फॉर्मेशन. एंड द लास्टली देयर इज आफ्टर द चेन इज बीन फॉर्म्ड, जब ये चेन बन जाता है, दिस हैज टू बी आल्सो रिमूव्ड. ठीक है, इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा, चेन को सेपरेट आउट करना पड़ेगा, एंड दिस इज डन व्हेन द सिग्मा फैक्टर ऑफ दिस हैज स्टार्टेड द प्रोसेस, एंड नाउ देयर इज वन अनदर फैक्टर दैट इज द सेपरेशन ऑफ चेन में जो यूज हो रहा है, अनदर फैक्टर दैट इज फ्रॉम द सेम कोर रो फैक्टर, दिस इज रो RHO, रो फैक्टर दैट आइडेंटिफाइज द टर्मिनेटर रीजन. जैसे टर्मिनेटर रीजन उसने आइडेंटिफाई किया, रो फैक्टर ने आइडेंटिफाई करना है, जैसे सिग्मा फैक्टर ने इनिशिएशन रीजन को, प्रमोटर रीजन को आइडेंटिफाई किया था, ऐसे ही टर्मिनेटर रीजन को आइडेंटिफाई करेगा. तो जब ये रो फैक्टर ने टर्मिनेटर रीजन को आइडेंटिफाई किया, वहां पे क्या होगा, द चेन विल बी देन सेपरेटेड, वहां पे खत्म हो गया और चेन जो आरएनए की है वो डीएनए से वापस निकल गई, अलग हो गई, और ये डीएनए वापस अपने डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में, अगेन इट हैज बीन अटेन्ड, राइट. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, दिस इज फर्दर फॉलोड बाय द ट्रांसक्रिप्शनल पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन, यू कैन राइट, आफ्टर द ट्रांसक्रिप्शन देयर आर सर्टन चेंजेस which are made, and these are depending upon the various requirements of the various types of the RNA. So post transcriptional changes, ठीक है, ये step आप इसमें add भी कर सकते हैं, नहीं तो हमारा last separation of chains खत्म हो जाता है और ये एक अलग topic आ जाता है, ठीक है. So we'll be doing this tomorrow for the post transcriptional changes. Any doubt anybody having from these questions, from this topic? Are you all done?